हमारे ख्याल में ना इतनी चिंता सिखों को नहीं है खालिस्तान की जितनी चिंता भांडमंडिया और उसके दलाल लोगों को है खालिस्तानी कब कहाँ पर क्या कर रहे हैं एक एक चीज़ के ऊपर नजर रख रहे हैं बेचारे और ये ही बता देते हैं हमारे को अब खालिस्तानियों ने ये कर दिया अब ये कर दिया लगे हुए हैं ग्यारह साल में ग्यारह बार यात्रा की है मोदी साहब ने अमरीका की अब उसी अमरीका से सीधा टकराना पड़ेगा सीधा और टैरी पढ़ाने जा रहा है ट्रम्प बोल दिया टैरी पढ़ाऊंगा मैं नहीं मानता भाई इन लोगों ने जो हरकत की है ना बोले इनकी हरकतें मेरे को पसंद नहीं आई हरकत पसंद नहीं आई ये क्या बोल रहा है ट्रंप भाई सुनना क्या बोल रहा है ट्रंप ने जो बोल आप एक बार वो सुनो और फिर बताते हैं आपको ट्रंप ने बोला भारत न सिर्फ रूस से बड़ी मात्रा में तेल खरीद रहा है बल्कि खरीदे गए इस तेल का एक बड़ा हिस्सा खुले बाजार में बेचकर भारी मुनाफा भी कमा रहा है अच्छी बात है भाई इंडिया मुनाफा कमा रहा है लेकिन भाई ये भी तो डोंट टू है ना छोड़ता नहीं ना किसी को उन्हें इस बात की परवाह नहीं कि यूक्रेन में रूस की वार मशीन कितने लोगों को मार रही है इसी कारण मैं भारत पर टैरिफ को बढ़ाने जा रहा हूँ पच्चीस प्रतिशत से और ज़्यादा बढ़ाने जा रहा है अब क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो खर हमारे पर मांडगुरु जानते हैं वही बताएंगे हमारे को सिंदूरी लाल लेकिन सबसे पहले तो आज जो पूर्व गवर्नर थे जे के, के सत्यपाल सिंह मलिक वाहे गुरु अकाल पुरख उनको अपने चरणों में स्थान दे वो दिवंगत आत्मा अब इस दुनिया में नहीं रही है दूसरी बात जो उत्तर काशी के अंदर बादल फटिया है हजारों लोग गायब हैं पता नहीं कितना गिनती कहाँ तक जाएगी बोला था पाँच अगस्त बड़ा खतरनाक होता जा रहा है कितनी होटल मकान लोग सब कुछ बाड़ा ले, ले गया एक ही उसमें उड़ा लेगा झटके में कमाल नहीं हो रखा है अब बात करते हैं आपको जो भानवंडी और उसके दलाल बोल रहे हैं उसके बाद आते हैं अपनी बात के ऊपर आपको बताते हैं आखिरी कदमा होया क्या था भानवंडी और उसके दलालों ने न्यूज़ दी भाई खालिस्तानियों की एक और नापाक हरकत नापाक हरकत पाक हरकत कौन करता है भाई ये बता दो ये पाक हरकतें हैं क्या जो तुम लोग कर रहे हो ये पाक हरकतें हैं तुम जो कार्ड लेने जाते हो होटलों को तोड़ देते हो दुकानों को तोड़ देते हो ये पाक हरकतें हैं वो तो लोगों को खाना खिला रहे हैं लंगर लगा रहे हैं लोगों की मदद कर रहे हैं वो नापाक हरकत हैं बड़े कमाल की बात है भाई ये लोग ऐसी सोच रखते हैं बड़े कमाल की बात है खालिस्तानी संगठन सिख फॉर जस्टिस ने कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत के सरे शहर में स्थित गुरु नानक सिख गुरुद्वारा परिसर में कथित रूप से खालिस्तान गणराज्य का दूतावास स्थापित किया है यह कदम भारत और कनाडा के बीच पहले से तनावपूर्ण राजनीतिक संबंधों को और चुनौती देगा ध्यान से सुन क्या स्थापित किया है कहीं फिर बाद में को हमारे को पता लगा था खालिस्तान गणराज्य का दूतावास और दूतावास किसका होता है एक देश का होता है दूतावास जैसे इंडिया दूसरे देशों में दूतावास खोलता है दूतावास खालिस्तान गणराज्य का दूतावास खोल दिया उन लोगों ने स्थानीय सूत्रों के हवाले से लिखा है जिस इमारत में यह तथाकथित दूतावास खोला गया है उसका निर्माण ब्रिटिश कोलंबिया सरकार द्वारा दिए गए फंड से किया गया था हाल ही में इसी इमारत में एक लाख पचास हजार कनाडाई डॉलर की राशि से एक लिफ्ट भी लगवाई गई है जिसकी धनराशि भी सरकारी सहायता से आई थी तो फिर वो तो ये तो सरकार से टकराना पड़ेगा इनको डायरेक्ट इमारत के बाहर एक बोर्ड लगाएगा जिस पर स्पष्ट रूप से रिपब्लिक ऑफ खालिस्तान लिखा हुआ है यह इमारत धार्मिक स्थल से जुड़ी होने के कारण स्थानीय सिख समुदाय के लिए सामुदायिक केंद्र के तौर पर कार्य कर रही है कनाडा की शीर्ष खुफिया एजेंसी कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस ने इस वर्ष जून में अपने वार्षिक रिपोर्ट में खालिस्तान उग्रवादियों की गतिविधियों पर पहली बार सार्वजनिक रूप से चिंता व्यक्त की थी चिंता व्यक्त की थी तो उनको निकाल देना चाहिए था ना रिपोर्ट में कहा गया कि खालिस्तान उग्रवादी कनाडा की जमीन का इस्तेमाल भारत में हिंसक गतिविधियों के प्रचार फंडिंग और योजना बनाने के लिए कर रहे हैं यह रिपोर्ट भारत के लंबे समय से चले आ रहे उस आरोप को पुष्टि करती है जिसमें कहा गया था कनाडा स्थित खालिस्तानी तत्व भारत की अखंडता और संप्रभुता के लिए खतरा बनते जा रहे हैं ओके okay. सी के अनुसार उन्नीस सौ के दशक में कनाडा में पॉलिटिकली मोटिवेटेड वायलेंट एक्सट्रीमिज्म पीएमवी यानी राजनीतिक उद्देश्य से प्रेरित हिंसक उग्रवाद का सबसे प्रमुख रूप खालिस्तानी उग्रवाद रहा था फिर ये तुम्हारे वालों राजनीतिक जा रहा है कनाडा में क्यों बोला जा रहा है एस परमानेंट बैन अफ्रीका वाले बोल रहे हैं आर परमानेंट बैन अमरीका बोल रहे आर एस परमानेंट बैन वो फिर एस को बैन क्यों नहीं कर रहे सवाल तो यहाँ पे ये खड़ा होना चाहिए ना एस को बैन क्यों नहीं कर रहा भाई ट्रम्प क्यों नहीं कर रहा किर स्टार्मर क्यों नहीं कर रहा एक तरफ तो तुम बोलते हो भाई की खालिस्तान ट्रंप खालिस्तानी है कनाडा का प्रधानमंत्री खालिस्तानी है फिर भाई वहां पे इंडियन कौन है ये तो बता दो हमारे को अगर वो सारे का दूतावास खोल रहे हैं फिर तकलीफ तो नहीं होनी चाहिए लेकिन यहां पे तकलीफ हो रही है राजनीतिक राज्य को बदलने का पूरी तरह से नया राज्य बनाने के लिए हिंसा वित्त पोषण और वैश्विक स्तर पर हम लोग की योजना बनाना होता है अच्छा भाई इंडिया ने पहले भी चिंता जताई थी भारत सरकार ने बार बार कनाडा से खालिस्तान संगठनों पर बड़ी कड़ी कार्रवाई की मांग की हाल के वर्षों में दोनों देशों के बीच इस मुद्दे को लेकर कई बार राजनयिक टकराव भी सामने आ चुका है अब कनाडा के ही खुफिया तंत्र ने इस खतरे को स्वीकार किया है और सरे में इस तरह का कथित दूतावास खुला है तो यह देखना अहम होगा कि कनाडा की संघीय और प्रांतीय सरकारें इस तरह पर क्या रुख अपनाती है बड़ी कमाल की बात है भाई अब आते हैं भाई ट्रम्प के ऊपर कम से कम ट्रंप को तो आप लोगों का साथ देना चाहिए किसने बोला था अब की बार ट्रंप सरकार माय फ्रेंड माय इंडियन ग्रेट फ्रेंड डोनाल्ड ट्रम्प कौन बोल रहा था ये बात शर्माती थोड़ी बहुत तुम आप भाणु इंडिया के दलालो तुम्हारी कोई न्यूज दिखाते हुए थोड़ी बहुत शर्माती क्या ये हिंदू राष्ट्र क्या है जो तुम मांग रहे हो ये क्या है जाते हो पापाओं के पास जाते हो एक बलात्कारी को फिर चौदहवीं बार पैरोल दे दी लगातार चालीस दिन की पैरोल पर फिर बार आ गया और राम रहीम में 40 दिन के लिए बाहर आ गया। बड़े कमाल की बात बलात्कार और हत्या का आरोप सिद्ध हो चुका है वहीं दूसरी तरफ बंदी पूछते हैं। तुम अगर चलो सिखों को अलग कर दो सिखों का अपना देश बनने दो संयुक्त पंजाब कर दो सिखों का एक बार अलग मुसलमानों का अलग कर दो ईसाइयों का अलग कर दो तुम रह के दिखा दो इस चिंटू राष्ट्र में तुम रह के दिखा दो तुम आपस में एक दूसरे को मारोगे क्योंकि नफरत तुम्हारे दिमाग के अंदर भरी हुई है गोबर तुम्हारे दिमाग के अंदर भरा हुआ मूत्र तुम्हारे में भरा हुआ है कमाल की बात है ढक्कन कहीं के कुछ भी न्यूज बना के खड़े हो जाते हैं और ये तो बड़ा ही कमाल हो गया यार खालिस्तान गणराज्य दूतावास सत्रह अगस्त भी आने वाली है, है? ये तुम्हारे लिए चिंता का विषय तो है देखो चिंता तो होनी चाहिए दूसरी तरफ तुम ट्रंप से डायरेक्ट करा रहे हो हम तो रूस से तेल खरीदेंगे बोलो क्या करेगा ट्रंप ट्रंप वो करेगा सत्रह अगस्त को जो तुम कभी सोच भी नहीं सकते सोच नहीं सकते कभी तुम और तुम्हारा जो सिंदूरी लाल छपनिया अपनोती है वो कुछ नहीं बोलेगा गारंटी इस चीज की वो मुंह ही नहीं खोल सकता ट्रंप का तय नहीं बोल सकता अमेरिका का है नहीं बोल सकता और तो छोड़ो खालिस्तान का कह नहीं बोल पा रहे अब दूतावास खुल गया बड़े कमाल की बात है और मंडी के दलाल बोल रहे हैं इनके ऊपर हम कड़ी कार्रवाई करेंगे हाँ भाई तुम यार कार्रवाई तुमने तो लाहौर इस्लामाबाद कराची फतेह कर लिया था पाँच मिनट में तुम कर सकते हो इंडिया को सेना की जरूरत है ही नहीं भानमंडिया के दलालों को छोड़ दो एक एक माइक दे बॉर्डर के ऊपर ना सभी देशों को फतेह कर दे अखंड भारत नहीं बना दे तो गारंटी अखंड भारत बना के छोड़ देंगे ये थोड़ी देर में ही कहीं आप सोच रहे नहीं बनेगा बना सकते हैं ये लोग हमें तो भरोसा है इनके ऊपर ये जितनी भी है ना लिपा पोती करके पाउडर क्रीम लाली ला कर बैठते हैं ना भांडमंडिया के दलाल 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 नहीं इनको छोड़ दो एक बार ये अमेरिका को फतेह कर हैं पांच मिनट के अंदर क्या सोच रहे तुम ऐसे ही लगा रहे इनको जिस दिन इन्होंने तसली भरपेट गोबर की रोटी और मूत्र का रायता पी लिया उस दिन ये पूरी दुनिया को फतेह कर देंगे थर्ड वर्ल्ड वार की जरूरत ही नहीं पड़ेगी पांच मिनट में दुनिया फतेह सभी देशों को मिलाकर एक अखंड भारत बन जाएगा पूरी पृथ्वी पे पूरी पृथ्वी पे कब्जा कर देंगे ये हमारे को तो यकीन है भाई तुम्हारे को देखो होगा या नहीं होगा हमारे को नहीं पता क्योंकि अनपढ़ अंध वक्त है ये पता नहीं क्या सोच लेते हैं अरे हम तो तुम्हारा फेवर कर रहे हैं बनाओ चिंटू राष्ट्र बनाओ यार तभी कोई रास्ता खुलेगा अभी अगर खालिस्तान गणराज्य का दूतावास खुला तो आगे का रास्ता और भी खुल जाएगा तुम यहां पर चिंटू राष्ट्र का दूतावास खोल दो आप लोगों क्या राय अपनी राय रखना आप रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत सच वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक चैनल बात आकर सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह